मित्रों, मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको होम्योपैथी का काढ़ा बनना बताया था और ये भी बताया था कि जो दवाइयाँ आयुर्वेद में हैं उन्हीं का मदर टिंचर बनाकर होम्योपैथी में भी काढ़ा बनाया जा सकता है। सर्दी जुकाम खांसी का काढ़ा बताया था। अब मैं आपको बता रहा हूँ वो काढ़ा उन दवाइयों से थोड़ा अलग है, पर उससे भी सर्दी जुकाम बुखार खांसी तो दूर होगी ही, पर गैस, पेट में अम्लता, मधुमेह, फंगल इन्फेक्शन और कमजोरी दूर करने के लिए ये बेहतरीन काढ़ा है। इसमें हम सबसे पहले मदर टिंचर लेंगे ओसिमम सेंटकम क्यूब, जिसे काली तुलसी बोलते हैं। दूसरा मदर टिंचर लेंगे अजाडीरेक्टा इंडिका, जिसको हिंदी में नीम बोलते हैं, उसका मदर टिंचर लेंगे। तीसरा मदर टिंचर लेंगे टाइनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया, जिसे हम हिंदी में गिलोय और गुड़ूची के नाम से बोलते हैं, अमृता भी बोलते हैं। चौथा काढ़ा लेंगे हम, चौथा मदर टिंचर लेंगे अश्वगंधा, जिसे हिंदी में भी अश्वगंधा ही कहते हैं। और पांचवा लेंगे जस्टिसा अधोडाटा टोडा, जिसको अड़ूसा बोलते हैं। इन पांचों मदर टिंचर्स को हम 30-30 ml की इक्वल मात्रा में लेंगे और पांचों को मिलाकर एक कांच की बोतल में टाइट ढक्कन लगाकर रख देंगे। जब भी किसी को उपरोक्त बीमारियां हो तो वो 1 चम्मच मदर टिंचर मिक्स वाला लेके आधा कप गर्म पानी मिला के लेगा तो उसको काफ़ी फायदा होगा। धन्यवाद।